हेलो दोस्तों। आज देखिए मेरे पास एक फराठा पंखा आया था, जो कि इसका कॉइल जब खोल के देखा मेरे को तो जला हुआ लगा। खोले हम तो ठीक है, तो पूरी तरीक़ा से देखिए जला हुआ है, देख सकते हैं आप, पूरा जला हुआ कॉइल है। तो मैं इसको बनवाऊंगा, बनवा करके लाऊंगा, फिर इसको मैं फिट करूंगा। तो आप लोग बताइए, कमेंट में बताइए कि आप लोग ने इसका कितना चार्ज लगता है बनाने का, ये पूरा बाइंडिंग करने का कितना चार्ज लिया जाता है। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं भी विचार करूं कि मेरे देने कितना है और आप देने कितना है। तो अभी मैं इसको खोला हूं, अब इसको कॉइल को बांधेंगे, बांध करके इसको फिनिशिंग करेंगे। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप देने कितना चार्ज इसको लगता है बांधने का। तो आज के लिए इतना ही, सभी को राधे राधे।